पक्षी रात को शोर क्यों मचाते हैं? देखिए, तो इसमें सीधी सी बात है, इनको पता चलता है कि रात होने वाली है और इन्हें घर पर भी जाना है, तो इसलिए ये सभी पक्षियों को इकट्ठा कर देते हैं। तो फिर ये साथ मिलकर घर जाते हैं अपने अपने घर, क्योंकि पता है इनको कि इनके बच्चे भूखे हैं। आपने देखा हो कि आसमान में वी की शेप में चिड़िया उड़कर जाती हैं काफ़ी सारी, तो ये सभी इकट्ठे होकर ऐसे ही करते हैं। तो वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और वीडियो को लाइक ज़रूर करना।